अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ सिखाने वाली हूँ। बहुत से लोग पूछते हैं कि वीडियो एडिटिंग कैसे की जाए, साउंड इफ़ेक्ट कैसे लाया जाए वीडियो में। तो उसके लिए मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त ऐप बताने वाली हूँ और पूरा मेथड बताऊँगी कि किस तरह से आप किसी भी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट्स डाल सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा कंप्लीट। और अभी हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले प्ले स्टोर से। ये ऐप है InShot। बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाकर InShot लिखें। ये ऐप मेरी जो है डाउनलोड हुई है, इसका अपडेट आया हुआ है। चलें इसको अपडेट कर लेते हैं। जैसे ये अपडेट होगी तो मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, उसमें साउंड इफ़ेक्ट्स डाल सकते हैं। और ये देखें जनाब, ये हो गई है अपडेट और इसको हम ओपन करेंगे। जैसे ही ये हमें सिग्नल देगा, लेट्स ओपन दिस ऐप। जी जनाब, यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा असल काम। सबसे पहले आपने वीडियो ओपन करनी है। जिस वीडियो पे आपने साउंड इफ़ेक्ट अप्लाई करने हैं वो आप न्यू को क्लिक करेंगे। ये हमारे पास गैलरी आ गई है। हम किस वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट अप्लाई करना चाह रहे हैं, हम पहले वो वीडियो सिलेक्ट करेंगे। लेट्स सिलेक्ट दिस वन, टिक करेंगे। ये आ गई आपके पास वीडियो। पहले मैं आपको बताऊं कि इसको कैनवस पे आपने क्लिक करना है। कैनवस पे कैनवस सेलेक्ट करने के बाद आपने देखना है कि आपने ये वीडियो असल में लगानी कहाँ पे है। अगर आपने ट्विटर पे लगानी है तो आप ट्विटर की फ्रेम सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपने इंस्टा पे लगानी है तो इंस्टा को सिलेक्ट करेंगे। हमने इसको लगाना है जनाब यूट्यूब पर। हम यूट्यूब पर सिलेक्ट करेंगे। इस साइड पे वाइट फ्रेम्स नज़र आ रही हैं, हम ये वाइट फ्रेम नहीं चाह रहे हैं तो हम क्या करेंगे, नो फ्रेम को सिलेक्ट कर देंगे। और ये सब चेंजेस लाने के बाद हम टिक करेंगे। टिक मीन्स नाउ इट इज़ सेव। अब हम इसमें म्यूज़िक इफ़ेक्ट्स लाना चाह रहे हैं। हम करेंगे जनाब म्यूज़िक को क्लिक। ये है वो ज़बरदस्त चीज़ जिसकी मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। नो डाउट और भी बहुत सारी ऐप्स होंगी, पर ये आई एम लविंग दिस ऐप एक्चुअली। सो ये इफ़ेक्ट्स लाना चाह रहे हैं। इफ़ेक्ट्स बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं, बहुत ज़बरदस्त इफ़ेक्ट्स हैं। इसमें सबसे अगर आप देखें तो हमारे पास ट्रांजिशन के बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं जो कि आजकल बहुत ज़्यादा फेमस है। ट्रांजिशन के बाद हमारे पास आ जाते हैं जनाब ड्रामेटिक इफ़ेक्ट हैं। ड्रामेटिक इफ़ेक्ट्स में हम देखें क्या है हमारे पास। ओह वाओ, वाओ इफ़ेक्ट भी है। तो अगर हम ये वाओ इफ़ेक्ट यूज़ करना चाह रहे हैं तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करने के बाद हम इसको यूज़ करेंगे और हम इसको अपनी वीडियो के कौन से पार्ट पे अप्लाई करना चाह रहे हैं। बहुत ही ईजी है। अगर आपको यहाँ पे पसंद नहीं है और आप इसको कहीं किसी और जगह अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप इसको वेरी लाइटली टच इट एंड यू मे ड्रैग इट। बहुत ही आराम से इसको टच करें, वैसे यहाँ ड्रैग करके यहाँ पर ले आए जहाँ पे आपको चाहिए। मुझे चाहिए यहाँ पर, मुझे चाहिए यहाँ पर, ठीक है। अब ये करने के बाद हम इसको वेरी लाइटली टच करेंगे। जब ये वाइट फ्रेम आ जाएगी तो आप इसके वॉल्यूम को भी यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की बात है। इट इज़ लेस, इट इज़ मोर देन, हमें थोड़ा सा कम वॉल्यूम चाहिए, हम इसको टिक कर देंगे। वॉल्यूम एडजस्ट करने के बाद अगर आपको ये पसंद नहीं आ रहा तो आप इसको डिलीट की ऑप्शन भी आ रही है। और डुप्लिकेट, ये बहुत ज़बरदस्त है। डुप्लिकेट, अगर आप इसी का डुप्लिकेट करना चाह रहे हैं तो जब जैसे ही ये वाइट फ्रेम होंगी आप ये डुप्लिकेट को सिलेक्ट करेंगे, ये सेम साउंड इफ़ेक्ट कॉपी हो जाएगी। अगर आप इसको किसी और जगह पे लाना चाह रहे हैं तो वो आप ले आएंगे। अब ये डुप्लिकेट हो गया और अब हम ये डुप्लिकेट नहीं चाह रहे, अब हमारा मूड चेंज हो गया है तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे और ये हम डिलीट कर देंगे। वाह, ये हमारे पास ओके हो गया। आप इसको फर्दर चेक करना चाह रहे हैं कि ये करेक्ट प्लेस पर है या नहीं तो आप इसको टिक करने से पहले प्ले करेंगे और ये आपका, सपोज हम इसको यहाँ पे चाह रहे हैं तो हम इसको टिक कर देंगे। ओके, टिक मीन्स ओके हो गया। अब आपने क्या करना है, ये पीछे से साउंड आ रही है इस वीडियो की, ओरिजिनल साउंड हम नहीं चाह रहे हैं तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम वॉल्यूम में जाएंगे। इधर हम 0% वॉल्यूम कर देते हैं। जो वीडियो का ओरिजिनल साउंड है वो ज़ीरो हो गया है। ये हमने टिक किया।
ये टिक करने के बाद हम दोबारा से साउंड पर आएंगे, सॉरी म्यूज़िक पर आएंगे। म्यूज़िक पर आने के बाद ये हमारा एक साउंड इफ़ेक्ट हो गया है। अब हम कोई और साउंड इफ़ेक्ट ऐड करना चाह रहे हैं। लेट्स सिलेक्ट फ्रॉम सम वेपन्स। लेट्स यूज़ दिस वन। अगर आप इसको यहाँ पे हम फर्दर ले आते हैं, ये आप सिलेक्ट कर लें यहाँ पे, जहाँ पे आपको चाहिए आप इसको लाइटली टच करें। टच करने के बाद इसमें ये चेंजेस ला सकते हैं। अगर आप इसको ड्रैग करना चाह रहे हैं तो आप हार्डली प्रेस करें और इसको यहाँ पर ले आएँ, ओके कर दें। इसका वॉल्यूम आप अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं ना। अब ये बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है विच आई एम लाइकिंग द मोस्ट इज़ द म्यूज़िक। कि साउंड इफ़ेक्ट के साथ साथ आप इसमें म्यूज़िक भी अपना ऐड कर सकते हैं। डिफरेंट ऑप्शंस दिए हुए हैं, डिफरेंट चॉइसेस हैं अकॉर्डिंग टू योर मूड, अकॉर्डिंग टू योर वीडियो। आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं सॉन्ग। यहाँ पे जाएं, राइट पे ड्रैग करें। ये बहुत सारी ऑप्शंस हैं। आपने जस्ट आपके इसके अकॉर्डिंग आपने पिक्सल स्विंग है तो आप इसको डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद आप इसको यूज़ भी कर सकते हैं। अच्छा, जो इसमें बहुत ज़बरदस्त चीज़ है वो है एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम द वीडियो। ये जनाब, अगर आपका कोई फेवरेट सॉन्ग है और किसी वीडियो पे ऑलरेडी आपने यूज़ किया हुआ है, फ़र्दर उसको अप्लाई करना चाह रहे हैं, आपने क्या करना है कि एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम द वीडियो आपने करना है। और सपोज़ मेरे पास कौन सा सॉन्ग लगा हुआ है, सपोज़ हम अप्लाई करेंगे दिस वन, नॉट दिस वन। यहाँ से हम ये वाला पार्ट एक्सट्रैक्ट करना चाह रहे हैं ऑडियो का, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो करके आप इसको टिक करेंगे। ये आपके पास एक्सट्रैक्शन 1 आ गई। आप इसको प्ले करके देखते हैं। एग्जैक्टली हमें यही पार्ट चाहिए था। और देखिए अब दोनों चीज़ें आ गई हैं आपके पास, सॉन्ग भी आ गया है और साउंड इफ़ेक्ट भी आ गया है। आपका म्यूज़िक भी चल रहा है। ओके, अब अगर दोनों के वॉल्यूम को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, आप इसको टच करें, इसका वॉल्यूम आप अप एंड डाउन कर सकते हैं। ओके कर दिया। अगर आप इसका वॉल्यूम अप एंड डाउन करना चाह रहे हैं, इसको टच करें, जैसे ही वाइट फ्रेमिंग आएगी आप इसका वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया। अब ये दो चीज़ें ज़बरदस्त हो गई, यानी अब आपने साउंड इफ़ेक्ट भी डाल लिया है, आपने अपना फेवरेट म्यूज़िक भी अप्लाई कर लिया है और अब आपकी वीडियो जो है वो परफेक्ट है, रेडी है टू बी सेव्ड। तो हम इसको टिक करेंगे, यहाँ पे सेव की ऑप्शन आएगी, यहाँ से आप अपनी वीडियो को सेव कर सकते हैं। आई होप यू हैव लर्नड अ लॉट फ्रॉम दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। See you again. Goodbye from my side. Have a great day.